एक घने जंगल में शेर सिंहराज रहता था। उसे अपनी ताकत और दहाड़ पर बहुत घमंड था। वह रोज जानवरों को डराता और कहता, मुझसे बड़ा कोई नहीं। एक दिन उसकी मुलाकात हाथी गजराज से हुई। सिंहराज बोला, चलो देख ले कौन ज्यादा ताकतवर है। गजराज मुस्कुराया और बोला, ठीक है, पर ताकत सिर्फ शरीर की नहीं होती। तभी पास में एक नदी में एक हिरन फंस गया। शेर ने कोशिश की पर नहीं बचा पाया। गजराज ने अपनी सूंड से हिरन को धीरे से बाहर निकाल लिया। शेर चुप हो गया। उसने समझ लिया कि सच्ची ताकत किसी को डराने में नहीं, बल्कि किसी की मदद करने में है। उस दिन से दोनों अच्छे दोस्त बन गए और जंगल में शांति छा गई। बीवा।